भैया देखो हम लोग केरला घूमने बीच आए थे भैया, एर्नाकुलम आए थे भैया, हम लोग टाटू कटावा लिया। देखो हाँ भैया, कैसे हो भैया? दादू किधर है यार? ये वाला आइसक्रीम चाहिए। മലയാളത്തിൽ പറഞ്ഞാലോ? അവര് താഴെ ഇന്ത്യക്കാര്. അപ്പൊ ബോട്ട് വിട്ട സ്ഥലത്തിന്റെ പേരാണ് എറണാകുളം മറൈൻ ഡ്രൈവ്. बोट छोड़ना जगह का नाम एर्नाकुलम मरीन ड्राइव। पकड़ेगा तो आप ना